दीपक का जीवन सिर्फ जलने से सम्मान के लायक नहीं होता, बल्कि वह सम्माननीय होता है, क्योंकि वह दूसरों से ईर्ष्या नहीं करता और दूसरों से प्रभावित नहीं होता। सफलता और असफलता दोनों ही जीवन का हिस्सा है, और दोनों में से कोई भी स्थायी नहीं है। कितने मिनट की होगी? 50 सेकंड की। हो जाते 1.5 मिनट की लुट्टी दी घूम कर नीचे दिखा दिए थे ना कर नहीं होगी।